बेटा आज ना मैं बाजार गई थी। बाजार में ना तेरी टीचर मिली। तेरी और तेरी क्लास की ना बहुत तारीफ कर रही थी। हाँ मम्मी। हाँ, और ये भी कह रही थी सभी क्लास के बच्चे ना सुबह सुबह पोल्ट्री फार्म जैसे दिखाई देते हैं। पोल्ट्री फार्म जैसे? वो कैसे मम्मी? सुबह सुबह मुर्गा जो बने आते हो।